हेलो दोस्तों, जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत। आज हम आपको दिखाते हैं, ये गाड़ी टर्बो गाड़ी है। ये आइए, इसके इंजन से आवाज़ आ रही है और ऐसा लग रहा है कि जैसे इसकी क्रैंक टूट गई है। और इसकी आज हम दिखाते हैं, इंजन का हाफ इंजन खुलेगा इसका। क्रैंक के बारे में देखते हैं क्या कंडीशन है, फिर आगे आपको वीडियो दिखाते हैं इसकी। देखिए, क्रैंक बिल्कुल दो टुकड़े हो गए इस क्रैंक के। ये देखिए, एक टुकड़ा इसका ये बड़ा है, एक टुकड़ा वो है। ये देखिए, इस प्रकार से टूट गई ये क्रैंक। ये हमारे इंजन मैकेनिक की बहुत बड़ी उपलब्धि है, जिसने इसकी आवाज़ सुन करके बता दिया है क्रैंक टूटी है, वरना आगे बहुत बड़ा नुकसान, बहुत हादसा हो सकता था। ये हमारे फॉरमैन साहब है, मिस्त्री जी। इन्होंने आवाज़ देखते ही चेक करते ही, बहुत सॉलिड और बहुत अच्छे मिस्त्री हैं ये नई क्रैंक